अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी इनकी अम्मा बहन। मेरा सर है दुखता, चलो मैं दबा दूं। चाचा तुम एक काम क्यों नहीं करते यार, हम लोगों का गला ही दबा दो यार, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, किस्सा ही खत्म। एक तो बिना माचिस की जला रहे हो नीचे से, इतना जल रहा है साला, घर में बदबू आ रहा है। तुम यार ये सब करना हमको अच्छा नहीं लगता।